तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लाफिंग साउंड इफेक्ट यानी कि हंसने वाला साउंड इफेक्ट को नो कॉपीराइट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और उसे अपने वीडियो में कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों आज मैं आपको टॉप 10 लाफिंग साउंड इफेक्ट को बताने वाला हूं, जो कि दोस्तों काफी पॉपुलर साउंड इफेक्ट है और ये सारे के सारे नो कॉपीराइट है। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट को सुना देता हूँ, तो आप इसे ध्यान से सुनिए और आप अपना साउंड इफेक्ट को इसमें से पसंद भी कीजिएगा। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसे कैसे डाउनलोड करना है। तो चलिए मैं साउंड इफेक्ट को प्ले करता हूँ, आप सुनते रहिए। Oh, no, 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 no. तो आई होप कि दोस्तों आपने ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट सुन लिए होंगे। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इसे कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है। आपको सिंपली सी हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद दोस्तों वहाँ पर लिखा होगा लाफिंग साउंड इफेक्ट नो कॉपीराइट, तो आप वहाँ पर क्लिक करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको वहाँ पर एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगा कि दोस्तों सारे के सारे साउंड इफेक्ट एक ही में जोड़ा गया है और आपको तो अपने वीडियो में कोई एक साउंड इफेक्ट को लगाना है। तो आप कहिएगा कि इसे हम कैसे लगाएंगे, तो इसको भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको इस साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो में कैसे लगाना है। तो चलिए हम चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो में कैसे लगाना है। तो मैं दोस्तों InShot एप्लीकेशन से लगाने वाला हूँ। बाकी बात दोस्तों आप KineMaster या InShot किसी से भी लगा सकते हैं। तो हम चलेंगे अपने InShot एप्लीकेशन में। InShot भी एक काफ़ी अच्छा वीडियो एडिटर ऐप्स है। तो हम चलिए चलते हैं अपने InShot एप्लीकेशन में। आने के बाद दोस्तों InShot का इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखाई देता है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, वीडियो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अब न्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों हम जिस भी वीडियो में साउंड इफेक्ट को यूज करना चाहते हैं उस वीडियो को हम यहाँ से ले लेंगे। तो चलिए मैं एक अपने वीडियो को लेता हूँ। मान लेते हैं कि दोस्तों मुझे इस वीडियो में लाफिंग साउंड इफेक्ट को लगाना है, तो इस वीडियो को हम यहाँ से ले लेंगे। तो यहाँ पर मेरा वीडियो आ चुका है, आप देख सकते हैं। अगर आप एक वीडियो तो दोस्तों इसमें हमको जहाँ पर साउंड इफेक्ट को लगाना है वहाँ पर हम इस तरह से ले जा सकते हैं। तो आपको जहाँ पर साउंड इफेक्ट को लगाना है वहाँ पर आप ले जाइएगा इस तरह से। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर इस तरह से स्क्रॉल करना है। अब आपको म्यूजिक में जाना है, म्यूजिक में। अब फिर से म्यूजिक प्लस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे। अब दोस्तों यहाँ से हम उस वाले साउंड इफेक्ट को ले लेंगे। तो मैं ले लेता हूँ उस वाले साउंड इफेक्ट को। तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों हमारा साउंड इफेक्ट आ चुका है। तो दोस्तों इसमें यहाँ पर क्या है कि इसमें तो सारा साउंड इफेक्ट मिक्स है और हमको तो इसमें कोई एक साउंड इफेक्ट को लगाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जिस भी साउंड इफेक्ट को लगाना है उस वाले साउंड इफेक्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यानी कि दोस्तों यहाँ से मेरा एक साउंड इफेक्ट स्टार्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ से। और इससे पहले कोई दूसरा साउंड इफेक्ट है और हमको इस वाले साउंड इफेक्ट को लगाना है, आप सुन सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस साउंड इफेक्ट के पीछे वाले सारे साउंड को डिलीट कर देंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद स्प्लिट पर क्लिक करेंगे और हमको क्या करना है, इस वाले साउंड इफेक्ट को डिलीट करना है। तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन है, तो अब डिलीट पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इधर के साउंड इफेक्ट डिलीट हो गया है। अब चलिए मैं इसे आपको सुनाता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर ये वाला साउंड इफेक्ट समाप्त हो रहा है और इसके बाद फिर दूसरा साउंड इफेक्ट है। तो हमको क्या करना है, यहीं तक इस साउंड इफेक्ट को रखना है। तो हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे
और इसके बाद वाला साउंड इफेक्ट को हमको डिलीट करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे काट लेंगे। तो इसके लिए स्प्लिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर स्प्लिट लिखा हुआ है। अब इसे हम क्या करेंगे, डिलीट। तो इसके लिए हम डिलीट पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इसके आगे और पीछे वाला साउंड इफेक्ट डिलीट हो गया है और यहाँ पर सिर्फ ये वाला साउंड इफेक्ट बचा हुआ है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप उस साउंड इफेक्ट को काट करके अपने वीडियो में लगा सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं लाइव प्रूफ, यहाँ पर मेरा सिर्फ एक साउंड इफेक्ट लग गया है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपको भी अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट को लगाना है। तो आई होप कि दोस्तों आप अच्छी तरह से समझ चुके होंगे कि आपको कैसे ये लाफी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है और इसे वीडियो में कैसे आपको लगाना है। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और साथ में चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।